बिहार में चुनावी तारीखों के बाद सियासी हलचल तेज। महागठबंधन आज कर सकता है सीट शेयरिंग का ऐलान। आरजेडी 125, कांग्रेस 55 से 57, लेफ्ट 35 सीटों पर लड़ सकता है चुनाव। बिहार एसआईआर की वैधता को लेकर आज सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई। पिछले सुनवाई में कोर्ट ने कहा था वोटर लिस्ट रिवीजन में कुछ गलत मिला तो पूरी प्रक्रिया ही कर देंगे रद्द। सांसद विधायक पर हमले को लेकर बीजेपी का ममता के खिलाफ हल्ला बोल। दिल्ली में बंग भवन के सामने करेंगे प्रदर्शन। शुभेंदु बोले टीएमसी के संरक्षण में खास वर्ग की गुंडागर्दी। मध्य प्रदेश में 2 और कफ सिरप पर बैन। मात्रा से अधिक पाया गया केमिकल। छिंदवाड़ा में अब तक 18 बच्चों की मौत। ड्रग कंट्रोलर समेत 3 अफसर सस्पेंड। पहाड़ों से मैदान तक बदला मौसम का मिजाज। कश्मीर, हिमाचल, उत्तराखंड में बर्फबारी। दिल्ली एनसीआर में बारिश से गिरा तापमान। जहां भक्ति है हर शब्द में, कथाओं में छुपे हैं दिव्य रहस्य और ज्योतिष देता है जीवन को दिशा। धर्म से जुड़ी हर बातों को जानने के लिए हमारे चैनल स्तुति को सब्सक्राइब करें। चैनल पर जाने के लिए इस लिंक पर क्लिक करें।